नमस्कार। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के द्वारा जो सीधी भर्ती हो रही है, ठीक है। तो उसमें प्रेस नोट निकाला गया है हिमाचल प्रदेश कमीशन के द्वारा। हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर द्वारा जो 20% सीमित सीधी भर्ती LDR के माध्यम से हिमाचल प्रदेश शिक्षा बोर्ड धर्मशाला में 9 लिपिक के पद जो है, ठीक है, जिनका पोस्ट कोड है 1010, जो उनकी टंकन परीक्षा है, उनके टाइपिंग टेस्ट के लिए दिनांक 15/10/2022 को हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय की कंप्यूटर लैब हमीरपुर में सुबह 9:30 बजे आयोजित की जाएगी। तो वो डेट दी है उन्होंने टाइपिंग टेस्ट के लिए, जो हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा 20% सीमित सीधी भर्ती के द्वारा जो लिपिक के 9 पद थे, जिसका पोस्ट कोड था 1010, उनके लिए जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो होगा डेट 15/10/2022 को हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय के कंप्यूटर लैब हमीरपुर में, ठीक है। तो सुबह 9:30 बजे, जिसके लिए सभी पात्र अभ्यर्थियों को डाक द्वारा बुलावा पत्र भेज दिए गए हैं। जिन अभ्यर्थियों के डाक द्वारा भेजे गए बुलावा पत्र निर्धारित तिथि से 7 दिन पहले प्राप्त नहीं होते हैं, तो वे आयोग के दूरभाष नंबर, जो फ़ोन नंबर दिया है 1800-180-8095 पर संपर्क स्थापित कर सकते हैं। तो एक बार फिर से बता दूं, जो हमीरपुर चयन आयोग बोर्ड के द्वारा 20% सीमित सीधी भर्ती LDR के माध्यम से हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड में जो 9 लिपिक के पद थे, पोस्ट कोड जिनका था 1010, उनके लिए जिन अभ्यर्थियों का टाइपिंग टेस्ट है वो होगा 15/10/2022 को हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय की कंप्यूटर लैब हमीरपुर में, और जो टाइम रहेगा वो रहेगा सुबह के 9:30 बजे, ठीक है। और जिन अभ्यर्थियों को जो है पहुंच गए हैं कॉल लेटर, तो वो ठीक है। जिन अभ्यर्थियों के कॉल लेटर 7 दिन पहले नहीं पहुंचे हैं, तो वो आयोग का जो दूरभाष नंबर है हमीरपुर बोर्ड का 1800-180-8095, उस पर जो है कॉल करके उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है।